दादी ये लो खांसी की दवाई खा लो। मुझे नहीं खानी, ये दवाई बहुत कड़वी है। चिंटू इधर आओ। चिंटू चलो दादी को सरप्राइज देते हैं। सबसे पहले इस पेड़ से सभी फलों को तोड़ लेते हैं और इनसे दवाई बनाएंगे। चलो सारे फल तोड़ लिए, अब घर चलते हैं। अब इनको पानी में डालकर अच्छे से धो लेते हैं और इनका छिलका भी उतार लेते हैं और इन पत्तों को कैंची से काट कर इसके अंदर डाल दूंगा। चलो जल्दी से इन सबको मिक्स कर देती हूँ और इसके अंदर थोड़ा पानी डाल देती हूँ और इसको बंद कर दूंगी। चलो अब बस दादी की खांसी की दवाई बनने ही वाली है। भैया देखो ना, हम इतनी मेहनत कर रहे हैं फिर भी ये लोग लाइक नहीं करते। नहीं चिंकी, आज ये लोग जरूर लाइक करेंगे। और फाइनली दादी की खांसी की दवाई बन गई। अब इसको दादी के पास लेकर चलते हैं। दादी दादी हम लोग आ गए। ये लीजिए दादी, इसको पी लीजिए, इससे खांसी में काफी आराम मिलेगा। थैंक यू बेटा।